भाई साहब इसके साथ इसमें हमें मिल जाता है म्यूजिक भी, मतलब इसके अंदर म्यूजिक भी चलने वाला है। देखो यहाँ पर तो लिखा हुआ है, और आज आप लोगों को मैं इसकी अनबॉक्सिंग नहीं दिखाऊंगा। मगर बहुत ज्यादा वीडियो में मजा आएगा, तो आगे तक बने रहना। और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज एक लाइक कर दो, और चैनल पर पहली बार तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना। तो